नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आरआरबी एनटीपीसी ग्रेजुएट लेवल 2025 का एडमिट कार्ड जारी हो चुका है। एग्जाम डेट, सेंटर और रिपोर्टिंग टाइम आपको आपके एडमिट कार्ड में मिलेंगे। एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए तुरंत ही विजिट करें sarkarinokri.co.in। यह ओपन हो जाएगी। ओपन होने के बाद आपको एडमिट कार्ड वाले सेक्शन में जाना है। एडमिट कार्ड सेक्शन जाने में आपको आरआरबी एनटीपीसी का एडमिट कार्ड देखने को मिलेगा। यहाँ ओपन करके आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। ऐसे ही शॉर्ट वीडियो देखने के लिए फॉलो करें।